आपण समस्त को रोजालिन होम फूड चैनल को स्वागत करुच्ची। एबे तो शीत दिन चलती समस्त को ठंडा कफ लगी रोची। बहु जिनस ट्राए कलापर कफ जाऊनि कि थरे यही काढ़ा पियंतु 3 ରୁ 4 थर देखिए कफ घी भली तरली जीव। ये काढ़ा पाई फास्ट हमको गरम पानी दरकार। एतिके उषुम करेंगे जी आप पी पारे, बेसी गरम करें। पानी गरम हो गलानी। आ सहित आमको आउ कौन सामग्री दरकार चलतु देखी नेबा। गरम पानी सहित आमको यही सब सामग्री दरकार। लेंबू रस 1 चम्मच, कॉफी, ब्लैक सॉल्ट, महू, ये 5टी जिनस जोटा आम रोषे घरे ही थाए। एबे गरम पानी मु महू मिसेदेवी, ब्लैक सॉल्ट, कॉफी, लेंबू रस पकेला पर भल भाव में मिक्स करनेबी। थरे काढ़ा बनातु, खाली पेटर सकाळे पियंतु। 3 ରୁ 4 दिन पीला परे कफ बिल्कुल घी भली तरली जीव। निश्चय थे ट्राए करेंगे। जदि आजर वीडियो आपण मानक भल लगे मो वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।